तो गाइस आपके लिए लेके आए हैं हम कार के लिए एक मॉडिफाइड जिसे कहते हैं सीन, ठीक है। और दिखाना चाहते हैं हम अभी आपको, ये है वो सीन, अभी दिखाते हैं अभी आपको। तो गाइस ये है वो सीन जो आपकी गाड़ी में लगेगा और गाड़ी ऐसे दिखेगी बेहतरीन वाली। चलिए गाइस ये दिखाते हैं अभी आपको गाड़ी में लगा के, ठीक है।